हेलो व्यूअर्स, मेरा नाम है नीता गुप्ता और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल कुक विद नीता में। रोटियां तो हम सभी के घरों में बच जाती हैं और उसका समझ में नहीं आता कि हम उसका क्या करें, उसको कैसे यूज़ करें। तो आज हम उसके लिए एक बहुत ही बढ़िया रेसिपी लेकर आए हैं आपके लिए, रोटी के चाउमीन। तो देखते हैं हम इसको कैसे बनाते हैं। ये बहुत ही टेस्टी और ईजी रेसिपी है और बहुत ही हेल्दी भी होती है। इसके लिए हमें चाहिए, देखिए मेरे पास सुबह की रखी हुई 3 रोटियां हैं। ये मेरे पास बच गई थी तो अब मैं इसके नूडल्स काटूंगी। तो इसके लिए हमको क्या करना है कि इनको इस तरह से पतला पतला और लंबा लंबा काटना है। इसको हमको पतली पतली और लंबी, जैसे हम नूडल्स होते हैं ना पतले पतले, वैसे हमको इसको काटना है। देखिए इस तरह से आप तीनों रोटियों को काट के रख लीजिएगा। देखिए हमारी पूरी रोटियां लंबी लंबी नूडल्स जैसी हमने काट ली। अब हमको इसमें इनकी सूखी सूखी ना लगे, इसके लिए हमको इसमें थोड़ा सा ऑयल डालना है। देखिए हम 1 टीस्पून हमने इसमें ऑयल डाला है और इसको अच्छी तरह से ऑयल डाल के इसको मिक्स कर देंगे हम। ऑयल के साथ हम थोड़ा सा इसमें नमक डालेंगे। ध्यान रहे रोटी में भी बनाते टाइम हम नमक डालते हैं इसलिए। और अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। अच्छी तरह से मिक्स हो गई है। देखिए नूडल्स फ्राई करने के लिए हमने ली है पत्ता गोभी, ये लंबी लंबी कटी हुई है। गाजर, ये भी हमने लंबी लंबी काट के रखी है। शिमला मिर्च, आधी शिमला मिर्च है लंबी लंबी कटी हुई। आधा प्याज हमने लंबा लंबा काटा हुआ है। और ये एक हरी मिर्ची है जिसको हमने बारीक चॉप्ड कर दी है। अदरक और लहसुन, इन तीनों चीज़ों को हमने बारीक बारीक काटा हुआ है। इसी के साथ हमने लिया है सोया सॉस 1 बड़ी चम्मच, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर और टमाटर सॉस 1 बड़ी चम्मच। अब हम पैन में ऑयल लेंगे 1 बड़ा चम्मच। तेल के गर्म होने पर हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट और इसको थोड़ा सा सौते कर लेंगे। साथ ही साथ हम ये डालेंगे इसमें प्याज और गाजर। ध्यान रहे गाजर को, प्याज को, सब्जियों को हमको ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्का सा हमको इसको क्रिस्पी करना है। और ये सारा प्रोसेस हमको तेज़ आंच पे करना है। आंच स्लिम ना करें नहीं तो ये नरम हो जाएंगे। हमारी गैस का फ्लेम तेज रहेगा। और अब हम इसमें डालेंगे शिमला मिर्च, इसमें पत्ता गोभी डाली है और अब हम इसको 2 मिनट सौते कर लेंगे। हमें इनको क्रिस्पी क्रिस्पी रखना है, बस इसका कच्चापन चला जाए। आप अपनी पसंद की सभी सब्जियां इसमें डाल सकती हैं, पर जनरली नूडल्स में ये सब्जियां डलती हैं इसलिए मैंने इन्हीं को डाला है। आप चाहें तो अपनी पसंद की कोई भी सब्जी इसमें डाल सकती हैं। तो ये हमारी सौते हो गई है। मैंने मुश्किल से 3 मिनट को सौते किया है। अब हम इस सब्जियों में थोड़ा सा सॉल्ट डालेंगे इन सब्जियों के हिसाब से, क्योंकि रोटी में तो हमने डाल रखा है सॉल्ट। तो ध्यान रखिएगा कि ज़्यादा ना हो जाए। और अब हम सोया सॉस, ये भी याद रखिएगा कि सोया सॉस में भी नमक होता है। टोमेटो सॉस, और ये काली मिर्ची का पाउडर, इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और इसी के साथ हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा विनेगर। ये देखिए थोड़ा सा विनेगर। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो आप नींबू का रस का भी यूज़ कर सकते हैं। बस क्योंकि हम नूडल्स बना रहे हैं, चाउमीन बना रहे हैं इसका, रोटी का, तो फिर इसमें उसी तरह के मसाले डालेंगे जो हम चाउमीन में यूज़ करते हैं। अब बस हमको डालना है रोटी। रोटी डालने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए। देखिए हमने अच्छी तरह से इसको मिक्स कर दिया है। कितना बढ़िया दिख रहा है ये। घर में बच्चे जो रोटी नहीं खाते ना, वो भी इसको बड़े चाव से खाएंगे। और इसमें सभी सब्जियां हैं तो ये बहुत न्यूट्रिशियस होता है बच्चों के लिए। ये देखिए हमने मिक्स कर दिया है। बस अब हम इसकी प्लेटिंग करेंगे।
देखिए हमारे झटपट रोटी के नूडल्स तैयार हैं। इसको बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा और ये बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक का बटन दबाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।